بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا سامعین گرامی سورہ بنی اسرائیل کی چند آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. گزشتہ اور اس سے پیوستہ جمعے میں ہم اسی سورت کا مطالعہ کر رہے ہیں. اللہ رب العزت نے ان آیات کے ذریعے سے ہماری کیا رہنمائی کی ہے، آئیے ان آیات پر غور کرتے ہیں. رب ذوالجلال فرماتے ہیں وجعلنا الليل والنهار آیتین فمحونا آیة الليل وجعلنا آیة النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم. ہم نے رات اور دن کو اپنی دو آیتیں بنا دیا ہے، اور ہم جب رات کی آیت کو مٹا دیتے ہیں تو پھر دن کی آیت کو بہت روشن، واضح اور دکھائی دے جانے والی کر دیتے ہیں، تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے فضل کو تلاش کر سکو. وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينِ وَالْحِسَابِ اور تاکہ تم سال اور ایام اور حساب کتاب میں آسانی کر سکو، اور آسانی سے زمانے کے گزرنے اور وقت کے گزرنے کا حساب لگا سکو. وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا ہم نے ہر چیز کو بہت اچھے طریقے سے واضح کر دیا ہے، اس کو مفصل انداز میں لوگوں کے سامنے بیان کر دیا ہے، کسی بات کو بھی ڈھکا چھپا نہیں رکھا اور نہ ہی اس میں کوئی الجھن باقی رکھی ہے، بلکہ ہر چیز کو بالکل واضح انداز میں کھول کھول کر بیان کر دیا ہے. سامعین گرامی، اس پہلی آیت میں رب ذوالجلال نے جو تعلیم دی ہے، پہلا نقطہ اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں، اس کی آیتوں، اس کی قدرتوں میں سے دن اور رات کا آنا جانا ہے. دن بھی اللہ کے حکم سے طلوع ہوتا ہے اور رات بھی اللہ کے حکم سے چھا جاتی ہے، اور ہر آنے والا دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق ایک نئی مخلوق ہوتی ہے، اسے بالکل نئے سرے سے بنایا جاتا ہے، اللہ کے ایک نئے حکم کی بنیاد پر وہ طلوع ہوتا ہے. اور ہر دن جب طلوع ہوتا ہے تو باقاعدہ وہ اعلان کرتا ہے اس دنیا میں رہنے والے انسانوں کے لیے کہ انا خلق جدید، میں ایک نئی مخلوق ہوں، وانا علی عملک شہید اور میں تمہارے عمل کا گواہ بن کے جا رہا ہوں یا گواہ بننے کے لیے آیا ہوں. دن انسانوں کے اعمال کا گواہ، اور بعض اوقات دن جو ہے وہ دن اور رات کے ملاپ کو بھی کہا جاتا ہے، جو صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک کا وقت ہے 24 گھنٹے، اس کو بھی بعض اوقات دن کہا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ رات کا وقت گواہی کا نہیں ہے، بلکہ اس وقت بھی وہ پورا کا پورا دن
जो कि सुबह और शाम और शाम से सुबह तक का वक्त है, वो इंसान के आमाल का गवाह है। दूसरी बात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि हमने रात को जब मिटा दिया तो दिन को रोशन इसलिए किया है ताकि तुम अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। दूसरी हिकमत इसमें से ये नज़र आती है कि पूरी दुनिया में अल्लाह ताला के फ़ज़ल को तलाश करने का सबसे बेहतरीन वक्त, सबसे अच्छा वक्त वो दिन का उजाला है। सुबह से लेकर शाम तक बाज़ारों में मेहनत की जाए, तिजारत की जाए, खेतों में हल चलाया जाए, फसलें उगाई जाएं, कारखानों में काम किए जाएं, अल्लाह ताला के फ़ज़ल को जहाँ जहाँ तलाश किया जा सकता है, जिस जिस अंदाज़ में तलाश किया जा सकता है, तो काम के लिए सबसे बेहतरीन जो वक्त है वो सुबह से लेकर शाम तक का है। और रात का वक्त जो है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मशीयत के अतबार से आराम का, राहत का, चैन की नींद सोने का, पर्देदारी का, और उसको बाकायदे एक लिबास की हैसियत अता कर दी है। और जिसमें अल्लाह ताला की इस कायनात में नबातात भी आराम करती हैं और जमादात भी आराम करते हैं, और हशरात और हैवानात में से भी एक बड़ी तादाद वो रात के वक्त आराम करती है। दिन के वक्त अल्लाह ताला ने उन्हें ज़िंदगी अता कर रखी है, दौड़ने और घूमने फिरने की सलाहियतें अता कर रखी है। दुनिया में जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनके बारे में यही लोग बता रहे हैं। जिन लोगों ने भी उन ममालिक को देखा है, उन ममालिक में सबसे ज़्यादा काम दिन के औकात में किया जाता है, और उनके काम का आगाज़ फजर के बाद शुरू होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा इस बात की तालीम भी दी थी और फरमाया था कि रिस्क की तलाश में सुबह के वक्त जल्दी निकला करो, क्योंकि सुबह के वक्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बरकत रखी हुई है। और हर एतबार से, इंसान की पूरी सलाहियत के एतबार से, एनर्जी के एतबार से और एनर्जी सेविंग के एतबार से, अगर आप गौर करेंगे तो मौजूदा दुनिया इसी नतीजे पर पहुंची है कि दिन का वक्त सबसे बेहतर वक्त है अल्लाह ताला के रिज़्क को तलाश करने के लिए, खेतों और मैदानों में घूमने फिरने के लिए, दफ्तरों और कारखानों में काम करने के लिए, बाज़ारों और मार्केटों में तिजारत को आम करने के लिए। सामने गिरामी, ये बात पहले भी एक दो बार मैंने आपके सामने रखी थी, लेकिन बार बार अल्लाह ताला भी अपने कलाम मजीद में इस तरह की बातों को दोहराता रहता है, और मैं भी उन्हीं को आपके सामने इसलिए दोहराता हूँ कि शायद किसी लम्हे कोई तबका, कोई गिरोह, कोई हुक्मरान, कोई साहिब इख्तियार, कोई फ़र्द इस बात का फ़ैसला कर ले कि हम अपने शब रोज़ और अपने निज़ाम औक़ात को कुछ इस तरह से तरतीब दें कि जो तरतीब फितरत के करीब तर हो। जिस तरतीब में अल्लाह ताला ने फितरत के निज़ाम को चला रखा है, जितना हम उस फितरत के करीब होंगे उतना ही ज़्यादा आराम, उतना ही ज़्यादा सुख, उतनी ही ज़्यादा बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। एक लम्हे के लिए आप गौर करें, जितने भी पौधे और दरख्त हैं वो सब के सब फजर के बाद, फजर के साथ ही बेदार होते हैं, और जैसे जैसे शाम का साया फैलना शुरू हो जाता है, दिन भर की ऑक्सीजन फैलाकर लोगों को साया और राहत देकर वो थक जाते हैं और फिर आराम की तरफ रुख करना शुरू कर देते हैं। रात की तारीकी में सारे दरख्त सो रहे होते हैं। जितने भी मुफीद परिंदे हैं जिन्होंने अल्लाह की ज़मीन पर फैलकर उन कीड़ों मकोड़ों को ख़त्म करना है जो इंसान के लिए बीमारी का बायस हो सकते हैं, जो पौधों के लिए बीमारी का बायस हो सकते हैं, अल्लाह ताला एक पूरा लश्कर, और एक लश्कर नहीं, कई तरह के लश्कर रवाना करता है। फजर के बाद वो परिंदे लश्करों की सूरत में अपने घरों से, घोंसलों से निकलते हैं और अल्लाह की ज़मीन पर फैल कर हमारी और आपकी बेहतरी के लिए पौधों और दरख्तों से, ज़मीनों से, खेत खलियान से,
उन कीड़ों मकोड़ों को चुन चुन कर खाना शुरू कर देते हैं जो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं, जो हमारे रिस्क को ख़राब करने का बायस हो सकते हैं। वो सारे के सारे मुफीद परिंदे दिन के वक्त निकलते हैं, और सारे के सारे मुफीद जानवर जिससे इंसान गोश्त हासिल करता है, जिससे इंसान दूध हासिल करता है, जिन पर सवारी के काम करता है, वो सारे के सारे जानवर भी दिन के वक्त बेदार होते हैं, और उनकी कोशिश भी यही होती है कि रात को आराम किया जाए। अल्लाह ताला ने यही निज़ाम बना रखा है।